हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम बात करते हैं हार्ट साउंड्स के बारे में, जो कि कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। साउंड प्रोड्यूस किससे होती है? तो ये तीन चीजें हैं। तो ये तीन चीजें अपन बाद में करेंगे, पहले ठीक है। देखते हैं जो मैंने बनाई है, इससे आपको हर साउंड अच्छे से याद हो जाएगी। तो देखो, अगर मेरी प्रीवियस वीडियो देखी हो, क्या बोला तूने? उसमें आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन और इजेक्शन पीरियड था, उसको वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोलते हैं। और वेंट्रिकुलर डायस्टोल में 1, 2, 3, 4 और 5 फेजेस थी। अच्छा। तो अगर आपने देखी है तो आपको ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब देखो, वेंट्रिकुलर सिस्टोल या फिर आइसोमेट्रिक कॉन्टैक्ट हुआ पहले तो हार्ट, फिर इजेक्ट हुआ। इजेक्ट में क्या होगा? ब्लड निकलेगा। तो निकलने के बाद जो ये वॉल वाला सिस्टम है, पहले अपन इसको समझ लेते हैं ताकि तुमको और ज्यादा आसानी हो। तो देखो, वॉल समझते हैं अपन इसके ऊपर। ये एक हार्ट का डायग्राम है, मैंने आपको बताया था ऐसे भी आप हार्ट बना सकते हो। अब इस ये वाल कौन सा था? ट्राइकस्पिड। ये कौन सा है? बाइकस्पिड। ये भी मैंने प्रीवियस वीडियो में बता रखा है। और बाद में बात करते हैं यहाँ से जो एक वो आवर्टा निकलती है बॉडी की तरफ, तो ये इस वॉल का। और ये जो लंग्स की तरफ जो जाती है, कौन सी? पल्मोनरी आर्टरी। कहाँ पे जाएगी? लंग्स पे। तो ये दोनों वॉल्स क्या होते हैं? सेमी लूनर वॉल्स। सेमी लूनर वॉल्स, ठीक है। और ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, इन दोनों को कंबाइन करके क्या बोलते हैं अपन? एवी वॉल्स। तो ये याद रखना है। अब देखो, हार्ट जैसे कॉन्ट्रैक्ट होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा वेंट्रिकल्स, तो ब्लड बाहर निकलेगा। तो बंद कौन से होंगे? देखो खुद सोचो कि वेंट्रिकल्स प्रेशर देगा तो ये वाले ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड एवी वॉल बंद हो जाएंगे उस टाइम पे। और खुलेंगे कौन से? जो वेंट्रिकल से जो आर्टरी निकल रही है, आवर्टा निकल रही है, तो ये वॉल कौन से खुलेंगे? सेमिलुनर वॉल। यानी खुद देखो, वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट होगा तब क्या होंगे? एवी वॉल क्या होते हैं? क्लोज। और सेमिलुनर क्या होते हैं? ओपन। जबकि दूसरी कंडीशन की बात करते हैं, वेंट्रिकल क्या है? रिलैक्स हो रहा है। रिलैक्स होगा तो क्या होगा? ब्लड यहाँ से आएगा एट्रियम से, एट्रियम से ब्लड आ रहा है, यानी खुलेंगे कौन से? एवी वॉल। तो एवी वॉल क्या होता है? ओपन। और सेमिलुनर क्या होंगे? क्योंकि ये वापस क्लोज हो जाएंगे ना, ताकि बैक फ्लो नहीं हो। याद रखना है कि हार्ट के अंदर बैक फ्लो नहीं होना चाहिए। तो सेमिलुनर वॉल क्या होंगे? क्लोज। ये अगर याद रहेगा तो बाकी बात अपन आगे करते हैं। देखो, आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन और इजेक्शन, यानी ब्लड बाहर निकल रहा है, तब ब्लड बंद कौन से हो रहे थे? एवी वॉल बंद हो रहे थे ना। तो इससे प्रोड्यूस कौन सी होती है? फर्स्ट हार्ट साउंड। याद रखना है। हार्ट कॉन्टैक्ट हो गया, अब क्या होगा? रिलैक्स। रिलैक्स में प्रोटोडायस्टोल आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन उसकी फेज आती है। तो रिलैक्स होगा तब खुलेगा कौन सा? एवी वॉल। तो खुल जाएंगे। और बंद कौन से होंगे? सेमिलुनर वॉल। सेमिलुनर वॉल्स क्लोज हो रहे हैं तो कौन सी हार्ट साउंड आएगी? सेकंड हार्ट साउंड। अब देखो, फिर बाद में थर्ड स्टेप कौन सी थी? देखो, वेंट्रिकल डायस्टोल की 5 फेज थी। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ। तो फर्स्ट सेकंड के बाद में सेकंड हार्ट साउंड आ रही है। फिर थर्ड फेज थी रैपिड फीलिंग, जल्दी जल्दी उसमें ब्लड आएगा। तो ये क्या है? रशिंग ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स, यानी रश यानी कि तेजी से आता है ना वेंट्रिकल्स के अंदर, तो थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। किससे? रशिंग ऑफ ब्लड से, ना कि किसी वॉल के क्लोज होने से। फिर क्या होती है? स्लो फीलिंग, इसके अंदर कोई भी हार्ट साउंड नहीं आती। फिर आती है लास्ट रैपिड फीलिंग, जो किसकी वजह से होती थी? एट्रियल सिस्टोल की वजह से। जिससे कौन सी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है? फोर्थ हार्ट साउंड। और एट्रियल सिस्टोल और सिस्टोल का मतलब क्या था? कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन था ना, तो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रियल मस्कुलेचर, उससे कौन सी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती थी? फोर्थ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।